Hello friends, welcome to back my channel 60 स्टडी पॉइंट एंड दिस इज नीलाता। फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मेरा टॉपिक है हार्ट साउंड। जैसे हार्ट में जो साउंड निकलता है वो किस टाइप का है या फिर हम लोग उसको कैसे पता करते हैं। तो फर्स्टली हार्ट का जो साउंड होता है वो टू टाइप्स का होता है, जैसे लव एंड डब। तो लव को क्लोजिंग ऑफ बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड and second one is closing of semilunar valves। इससे पता चलता है। इसको पता करने के लिए स्टेथोस्कोप से हम लोग पता करें। जैसे डॉक्टर्स इसको हार्ट पे टच करते हैं तो हार्ट में जो साउंड है वो लव या डव आएगा, या फिर उसमें हार्ट अच्छा है या फिर हार्ट में कोई फॉल्ट है तो उसका इजली पता चल जाता है। जैसे मैंने रफली हार्ट का फिगर ड्रॉ किया। जैसे 4 चैम्बर है तो इसको राइट एट्रियम, राइट एट्रियम एंड इसको लेफ्ट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल्स एंड लेफ्ट वेंट्रिकल्स ऐसे। उसके ऊपर जैसे लंग्स है और नीचे ऑर्गन्स है। तो लंग्स और राइट एट्रियम को ऑर्गन से डिनोट किया गया है। उसके बाद से लेफ्ट वेंट्रिकल्स और इसको ऑर्गन से, फिर लंग्स और राइट एट्रियम, फिर लंग्स और लेफ्ट एट्रियम। तो सबसे पहले पल्मोनरी वेन है जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को प्योर ब्लड में कन्वर्ट करता है। एओर्टा है जिसको हम लोग आर्टरी बोलते हैं, वो भी प्योर ब्लड में इन्वॉल्व होता है। उसके बाद से पल्मोनरी आर्टरी इम्प्योर ब्लड एंड वेना केवा जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड या फिर उसको इम्प्योर ब्लड भी कहते हैं। तो यहाँ पे इसलिए हमने रफली एक हार्ट का फिगर जो है ड्रॉ किया है। तो ऐसे हम लोग का हार्ट लंग्स और ऑर्गन से कनेक्ट हुआ है। यहाँ पे जैसे राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल्स, लेफ्ट वेंट्रिकल्स इसको बोलते हैं। फिर हम बात करेंगे कि ऑल आर्टरीज कैरी प्योर ब्लड एक्सेप्ट पल्मोनरी आर्टरी जो विच कैरी इम्प्योर ब्लड। All arteries carry pure blood and except pulmonary artery which carry impure blood। And second next statement है कि all veins carry impure blood except pulmonary artery which carry pure blood। यहाँ पे एसए नोड है इज लोकेटेड इन राइट एट्रियम ऑफ हार्ट। एसए नोड को साइनो एट्रियल नोड बोलते हैं, जिसको पेस मेकर रिस्पॉन्सिबल फॉर हार्ट बीट। जैसे हार्ट बीट को पेस मेकर से पता चलता है कि हार्ट बीट क्या है। उसके बाद से आर्टिफिशियल जो पेस मेकर होता है वो मेड अप ऑफ लिथियम, जिसका केमिकल फार्मूला Li होता है। एंड कोरोनरी आर्टरी है जो ब्लॉकेज हो जाता है, उसके ब्लॉकेज होने की वजह से हार्ट अटैक आता है। तो यहाँ पे कभी कभी होता है कि हार्ट अटैक कैसे आता है, तो कोरोनरी आर्टरी जो है जो ब्लॉकेज हो जाता है। बाइकस्पिड वाल्व है जो लेफ्ट एट्रियम में आता है एंड ट्राइकस्पिड वाल्व है जो राइट एट्रियम में आता है। उसके बाद से अब हम बात करेंगे सेमीलुनर वाल्व जो लेफ्ट वेंट्रिकल्स को बोलते हैं एंड राइट वेंट्रिकल्स। यहाँ पे एक है जिसको हम लोग ईसीजी बोलते हैं। तो ये भी हार्ट से रिलेटेड है, जिसको हम लोग हार्ट में जब कोई फॉल्ट होता है तो इसको हम लोग ईजिली कराते हैं। ईसीजी से पता चलता है। इसको हम लोग इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम या ग्राफी बोलते हैं। जैसे ईसीजी का जो भी फिगर है वो ऐसे होता है ईसीजी, जिसको नॉर्मल ईसीजी बोलते हैं। तो फ्रेंड्स तो आज मैंने इतना सा ही मैंने डिस्कस किया। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब करना।